जीवन में हर किसी का एक सपना होता है, लेकिन सपने सच करने के लिए सही दिशा और मेहनत की जरूरत होती है। लाइफ गोल्स हमें एक पर्पस देते हैं और हमारी जर्नी को मीनिंगफुल बनाते हैं। आज हम कुछ ऐसे पॉइंट्स डिस्कस करेंगे जो आपके जीवन के लक्ष्य को पाने में मदद करेंगे। 1. सपने देखना जरूरी है। लाइफ का पहला स्टेप है अपने गोल्स को पहचानना। सपने बिना जिंदगी अधूरी लगती है। 2. प्लान बनाइए। केवल सपने देखना काफी नहीं है, उन्हें पूरा करने के लिए एक सही प्लान बनाएं। 3. एक्शन लें। एक्शन इज द की। सिर्फ सोचने से कुछ नहीं होगा, हर दिन अपने गोल के लिए कुछ करें। 4. समय की कद्र करें। टाइम इज प्रेशियस, इसे सही तरीके से मैनेज करना सीखें। 5. धैर्य रखें। सक्सेस रातों रात नहीं मिलती, पेशेंस और कंसिस्टेंसी आपके सबसे अच्छे दोस्त हैं। 6. सीखते रहिए। हर एक्सपीरियंस से कुछ ना कुछ सीखें। लर्निंग नेवर स्टॉप्स इन लाइफ। 7. खुश रहें। हैप्पीनेस भी एक गोल होना चाहिए। लाइफ को एंजॉय करें और खुद पर विश्वास रखें।